Most of the short short from songs, but actually, in my films, I went to the locations, foreign locations for the script. In one film, they used a diamond smuggler from Congo. So I shot in, we can't go and shoot in Congo. So I shot in Tanzania, Zanzibar. In other film, Matran, some secrets and social. USSR. So the son goes and finds out what his father did there. I shot those things in Latvia, Riga. So it's cheaper to shoot there. And Norway is a lovely country. See, in Tamil films, for a song, I think in Telugu and Tamil, the whole Tamil Nadu and Andhra Pradesh, people clap for some frames from Norway, particularly Trolltunga and Bolton Rock. So in the song, the people clap for, and also the lots of Tamilians in Europe, they went to the locations, Trolltunga, and it was a beautiful location, Trolltunga. And they trekked almost 5 kilometers up and 5 kilometers down, and the tourism, not tourism, lots of people went there. Even in one film, it happens in Burma. The story happens in 1962, Burma evacuation. So after that film release, lots of South Indians went to Burma in Myanmar. So anyway, thanks. This is a fantastic event. I'm waiting to see other countries. Contribution here. Thank you. Now we are approaching our final award of the evening. However, before we do so, I'd like to thank a couple very key individuals, Mr. Rajat Raweo, Mr. Tanuj Garg, Mr. Manohan Shetty, Mr. Ratan and Ganesh Jain, Mr. Shashi Ranjan, Ms. Anurita Jha, Ms. Muskan Sethi, and Mr. Ankur Garg. Thank you very much. Now, our final award of the evening, ladies and gentlemen. Laughter is perhaps the best medicine, and that is what we are taught, but very few pass this lesson on to a billion or more hearts. Helming mass entertainers in our country has to be one of the toughest tasks of them all. Every nuance needs explaining, every action demands a reaction, and subtlety isn't a key word. While capturing the hearts of millions, this entertainer has shot effortlessly across the world and showcased countries beautifully, where his audiences can only aspire to go. Making his own brand of blockbuster comedies with wholesome family entertainment is no laughing matter. Now let's have a look at the work of this movie mogul who's got the pulse of the masses. Cheers.
portion of the evening where we launch our cinema. देखिए आईएफटीसी आप देखेंगे यहाँ पर अगर अपनी नज़र घुमा के देखेंगे तो यहाँ पे दुनिया की हर एक्सोटिक लोकेशन मौजूद है और वहाँ के लोग मौजूद हैं. एंड आई थिंक इट्स अ ग्रेट ग्रेट स्टेप इज बिकॉज किस तरह से बॉलीवुड इतने सालों से यू नो इतनी सारी लोकेशंस को इम्पैक्ट करता है और टूरिज्म को इम्पैक्ट करता है, तो क्यों ना फिल्मों को और लोकेशंस को दो लोगों को एक साथ मिला दिया जाए. तो आई थिंक दोनों पार्टीज़ का बहुत फ़ायदा होता है इस चीज़ में. सो दैट्स एग्जैक्टली हाउ काफ़ी कमाल का इनिशिएटिव है. जी या मेरा अब तक का सबसे बेटर एक्सपीरियंस इसराइल में रहा. यू विल नॉट बिलीव, मैंने इसराइल में शूट किया है एंड आई थिंक जेरूसलम डेड सी के बिल्कुल बगल में. सो आई थिंक दैट्स बीन अ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल लोकेशन. बट उसके अलावा ऐसी बहुत सारी जगह हैं, जैसे पोर्चुगल ले लीजिए, जापान ले लीजिए, ये दो तीन ऐसी जगह है जहाँ पर मुझे बहुत मन है जाने का और शूट करने का. सो आई एम होपिंग एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. जी बिल्कुल. देखिए टेलीविजन का माध्यम भी बहुत बढ़ता जा रहा है एंड आई थिंक टेलीविजन भी ऐसा अब वो माध्यम नहीं रहा जो पहले था. एंड आई थिंक अब हमारे सारे टेलीविजन के शोज, टेलीविजन की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी इंटरनेशनल ट्रैवल कर रही है. सो आई थिंक उन लोगों के लिए भी इट्स अ ग्रेट प्लेस टू बी एंड इट्स अ ग्रेट प्लेस टू यू नो ग्लोबलाइज इस पूरे यू नो सिस्टम को और ग्लोबल बनाने के लिए. आई थिंक इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव. सो यार थैंक यू गाइज, थैंक यू. मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छा स्टेप है. इट्स अ वेरी गुड स्टेप जहाँ पे सारे कंट्रीज़ के, यूरोपियन कंट्रीज़ एंड अदर कंट्रीज़ के डेलीगेट्स आके दे आर सो इंटरेस्टेड, विच इज़ वेरी गुड एंड इट्स लाइक एन एक्सपेंशन ऑफ आर वर्क. सो इट्स वेरी गुड. मैम देखा जाए तो फिर बॉलीवुड बाहर शूट कर रहा है काफी. आपको कहाँ जाना पसंद है बाहर में? मैं अभी यूरोप में थी, जर्मनी में, फॉर द बर्लिन फिल्म फेस्टिवल. और वहाँ पर बहुत ठंड थी, मतलब -8 degrees था. तो मुझे यूरोप तो बहुत पसंद है. ऑफ कोर्स आई वांट टू गो टू यूएस आल्सो, जो अभी तक कभी गई नहीं हूँ. बट आई वांट टू ट्रैवल एवरीवेयर, ऑल द कंट्रीज. इससे क्या बॉलीवुड को फायदा होगा देखा जाए तो इन सभी चीज़ों से? ऑफ कोर्स हो ही रहा है, बिल्कुल. मतलब यशराज के टाइम से इतनी सारी अच्छी अच्छी फिल्में वहाँ पर शूट हुई हैं. और हम अगर फॉरेन कंट्रीज जानते हैं, स्विट्जरलैंड जानते हैं, तो बिकॉज ऑफ यशराज फिल्म्स. सो डेफिनेटली हर पूरी दुनिया में शूट होना चाहिए. वी शुड एक्सप्लोर and everyone from outside also should come to India and explore. Yes, it's a great place to be. Mere do projects aane wale hain, to wo main aapko tab bataungi jab wo officially newspaper mein aa jayega. But yeah, I have finished shooting for a film and another film is shooting in April, so that's about it. Thank you so much. मैं इसी तरीके से जुड़ी हूँ कि जो मेरी तेलुगु फिल्म थी पैसा वसूल, वो हमने पोर्चुगल में शूट करी. तो जो इंडिया और पोर्चुगल का एक डिफरेंस समझ आता है जब आप बाहर शूट करते हैं, तो जो इंटरेक्शन लोगों से होती है, जो कल्चर और जो ब्यूटी एक फिल्म में ऐड होती है बाय शोइंग डिफरेंट कल्चर्स, आई थिंक वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत स्पेशल है एंड इट एड्स अ लॉट ऑफ वैल्यू टू फिल्म मेकिंग. सो वी शुड रियली रिस्पेक्ट एंड वैल्यू द लोकेशंस दैट वी शूट एट, द ब्यूटीफुल प्लेसेस जिसका हम फ़ायदा उठाते हैं हम इंडियन फिल्म मेकर्स, जो दुनिया की अजीब और गरीब जगहें ढूंढ ढूंढ कर
वहाँ पे शूट करते हैं. तो आई थिंक दिस इज समथिंग टू सेलिब्रेट. एंड ये इतना अच्छा प्लेटफॉर्म है, इतना अच्छा तरीका है जहाँ पे यू नो डिफरेंट कंट्रीज एंड डिफरेंट फिल्म मेकर्स आर गेटिंग टुगेदर. सो आई थिंक दिस इज जस्ट अ ग्रेट वे टू बूस्ट क्रिएटिविटी एंड इट विल जस्ट हेल्प आवर सिनेमा बिकम बेटर एंड बेटर. I would say I think Portugal because मैंने काफ़ी जगह शूट किया है but Portugal was an eye opener. So Europe काफ़ी beautiful है. मुझे Croatia जाना है. I want to shoot over there जैसे इम्तियाज़ अली ने किया था and I want to go to Spain like Zoya Akhtar ने किया था. So but I really enjoyed my shoot in Portugal and it I did not expect it to be so beautiful but it was really beautiful. So yeah. अभी काफ़ी सारी चीज़ें लाइन में हैं बट आई विल नॉट टॉक अबाउट इट. लेट थिंग्स गेट कन्फर्म. साउथ प्रोजेक्ट है, हिंदी प्रोजेक्ट है. सो काफ़ी इंटरेस्टिंग जगहें शूट हुई है लाइक रशिया एंड थिंग्स लाइक दैट. सो लिटिल हिंट बट नॉट टू मच. थैंक यू.